असलकुम आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं मैं आज आपको वली के हारमोनीय मल्टी फंक्शनल प्लेइंग मैट के बारे में बताऊंगी ये क्यों ज़रूरी है और क्यों मैं यूज़ करती हूँ क्यों मुझे ये पसंद है सबसे पहले तो ये आपके बच्चे के लिए एक बहुत प्यारा और ख़ूबसूरत गिफ्ट है क्योंकि इसमें एक पियानो भी होता है और टॉय भी है रिमोव रिमोवेबल पियानो है और ये आपका बच्चा जो है तीन से चार साल का होकर भी इसको यूज़ कर सकता है सबसे ज़्यादा इससे आप बच्चे की आई कंडीशन और हैंड एबिलिटी अच्छी होती है कि इसमें जो टॉयज उन्हें लगाएँ बच्चे इसको खींचने की कोशिश करते हैं तो उठने की कोशिश करते हैं तो उनकी बैक स्ट्रांग होती है उनकी बैक को जो है एक मजबूती मिलती है वो उठ उनको एक मजबूती मिलेगी तो वो उठ इजीली उठ सकेंगे कम्फर्टेबल इसका मैट है एक म्यूजिकल साउंड साउंड सिस्टम सुनेंगे तो साउंड को सुन के ऑब्जर्व करेंगे तो उनकी वो मोटर स्किल्स इन होंगे दूसरी चीज़ जो इस सबसे बेनिफिशियल है कि आपके बच्चे को एक उसकी जब वो लेग्स उन प्यनोज पे मारता है और वो उसको साउंड आते है तो उससे वो अट्रैक्ट होता है उसको अट्रैक्शन मिलती है और ये बहुत ही इन्वामेंटल फ्रेंडली टाइप टॉय है क्योंकि आपका बच्चा जो है इससे इससे कोई नुकसान उसको नहीं हो रहा उसको जो है ये एक अच्छी एक्टिविटी है वो उन चीज़ों को देखेगा उसकी हैंड एबिलिटीज़ अच्छी होंगी उसके हाथ मजबूत होंगे उसकी बैक मजबूत होगी वो अपनी कमर को संभाल सकेगा तो इन चंद चीज़ों से आपके बच्चे की जो है मोटर स्किल्स आपके बच्चे की फ़िज़िकल स्किल्स बहुत डेवलप होंगे चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं मैं आपको दिखा रही हूँ ये हार्मोनियम मल्टी फंक्शनल है और इसके क्या यूजेस हैं कि ये जीरो से लेके अठारह महीने के बच्चे इस्तेमाल कर सकते हैं उनकी एज के बच्चों के लिए है और जैसे ही आपका बच्चा पैदा हो तो आप उसको लेटा दें तो वो आहिस्ता आहिस्ता हिलके हिलके पैर मारेगा लेकिन अगर आप अपने जीरो साइज़ के बच्चे को नहीं लिटाना चाह रहे तो जो है एक साल के बच्चे को भी लिटा सकते हैं एक साल तक के बच्चे को भी लिटा सकते हैं दो तो तीन माह बाद बेशक आप लेटा लें तो इसमें कुछ वार्निंग्स हैं कि आप बहुत इस पर जो टॉयज जो छोटे छोटे लगे क्रॉलिंग और नीज़ पर चलने वाला अगर आपका बच्चा हो जाए तो उसको उस वक्त ये मत दें उस कंडीशन में ये आपको वार्निंग्स में आपको बाद में बताऊंगी पहले आपको बताते हैं इस बॉक्स से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको देती हूँ कि ये बॉक्स किस लिए ज़रूरी है और इस पर किस तरह से इसको इंस्टॉल करना है और किस तरह से जो है आपने अपने बच्चे को ये रियलाइज़ कराना है कि ये आपने इससे इस टॉयज़ के साथ खेलना है आपने इसको जो है अपनी सेहत पे इफ़ेक्ट नहीं होने देना यानी कि आपने ये टॉयज़ मुँह में नहीं डालने इनको जो है इस तरह से गले में नहीं लेना या जो है आप उसके बाद जो है बैटरी जो इसमें रिमूवेबल बैग पे लगी हुई है उसकी आपने केयर करनी है एक बैटरी दी हुई है उन्होंने कि वो आप बैटरी उसमें लगा सकते हैं यानी कि सेल्स यूज़ कर सकते हैं रिमूव हो सकते हैं सेल्स तो उससे भी आपके बच्चे की चार्ज आप चार्ज इजीली कर सकते हैं केबल इसके साथ आपको प्रोवाइड की गई है कि अगर आपके पास इलेक्ट्रिसिटी है तो आप इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू ही इसको यूज़ करें बेशक आप केबल या वो सेल वगैरह ना यूज़ करें केबल और वायर के थ्रू आप इसको यूज़ करें सॉफ्ट मैट है इसका जो कवर करता है कॉटन और कॉटन से बना हुआ है तो बच्चा कंफर्टेबल लेट सकता है माँ को ये टेंशन नहीं होगी कि मेरे बच्चे के लिए सख्त है या मेरे बच्चे को फ़र्स्ट चुप तो नहीं जाएगा तो आप फर्श पे भी रख के अपने बच्चे को उस पर लेटा सकते हैं इसको इंस्टॉलेशन कैसे करनी है इसके जो है इस चार से पांच स्टेप्स हैं कि आपने पहले इसके जो है किस तरह से इनको इंस्टॉल करना है कुछ इसकी तरीका कार हैं उन्होंने बॉक्स पे भी लिखा हुआ है कि इसको आपने किस तरह से इंस्टॉल करना है आप भी इस पे रीड कर सकते हैं उन्होंने प्रॉपर पिक्चर्स लगाई हुई हैं कि इन पिक्चर्स को देखें और इस स्टेप्स को फॉलो करते हुए ही आप जो है अपने उसको बेबी के इस हारमोनीय मल्टीफनल को चला सकते हैं सबसे पहला स्टेप यह है कि आपने वो जो म्यूजिकल टॉय है उसको वो जो है उसको लगा के पियानो को उन दो रॉड्स के साथ अटैच करना है फिर मैट को आपने उसमें अटैच सेकंड स्टेप यह है कि मैट को आपने उसके साथ जॉइन करना है मैट को जॉइन करने के बाद एक उसकी जो स्टेप्स हैं उसको प्रॉपर उन जगहों पे जो एरिया बना हुआ है वहाँ पर आपने बन लगाना है फिर उसके बाद थर्ड स्टेप यह है कि उसके ऊपर वो जो कवर सा राउंड सर आ रहा है वो आपने लगा देना है उसके बाद टॉयज़ उसके बच्चे के बेबी के इंस्टॉल करने हैं और मैं आपको वीडियो में भी दिखाऊंगी कि किस तरह से इसके पार्ट्स उन्होंने सारे दिए हुए हैं ये इसके जो ये है ये रॉड्स हैं जिनको फर्स्ट आपने इंस्टॉल करना है ये सेकेंड और ये इसका पियानो है जिसके साथ अटैच करना है इनके साथ उन्होंने एक एक चीज़ आपको एक एक स्टेप के साथ दी हुई है तो चलें वीडियो में देखते हैं किस तरह से इसकी इंस्टॉलेशन होगी ये आप देखें वली कितने आराम से के रहा है इंस्टॉलेशन के बाद मैंने आप देख सकते हैं कि ये इंस्टॉलेशन हमने कर दिया और वली फुल इंजॉय कर रहा है इसमें और इसको बहुत मज़ा आ रहा है और ये आप अपने बच्चों के लिए जब लेंगे तो इन आपको भी बहुत मज़ा आएगा इसमें देखिए वो फुल अपने पाउंड का फोकस दे रहे जोर दे रहा है प्रेशर दे रहा है तो उसकी ना लेग्स इसे बहुत मज़बूत होंगी और टॉयस के साथ अभी फर्स्ट टाइम है तो इसको इतना आइडिया नहीं है तो ये नेक्स्ट टाइम से आगे से आस्से जब थोड़ा बड़ा होगा थोड़ा सा इसको समझ लगने लग पड़ेगी तो ये इनशाला ना थोड़ा सा वली इसको थोड़ा सा जो है ज़्यादा टॉयज़ को के साथ भी खेलना स्टार्ट कर देगा तो अभी जो है वली को नहीं इतना आइडिया हो रहा लेकिन जब ऐसे ऐसे इसको समझ लगेगी तो ये इसके साथ खेलने भी लग पड़ेगा और आप भी अपने बच्चों के लिए मंगाएं इंशाल्लाह उम्मीद करती हूँ कि आपके बच्चों को भी इससे बेनिफिट होगा और उन आपके बच्चे भी खुश रहेंगे और खेलेंगे भी इसमें और इनके इसके अलावा जो है ये देखें इसमें ये म्यूज़िक भी ऑन हो रहा है प्रॉपर एक जो है ऑन ऑफ का बटन है उस पर ओब्जर्व देखें वली कितने आराम से इस चीज़ को ऑब्ज़र्व कर रहा है उसको ये चीज़ें अट्रैक्ट कर रही हैं उसको अच्छा लग रहा है कि एक नई चीज़ है कलरफुल है बहुत ज़्यादा कार्टून्स बने हुए हैं और ये बच्चों को बहुत अट्रैक्ट करती हैं इस तरह की चीज़ें उनका आई विजन इतना इन चीज़ों से अच्छा होता है उनकी टाँगें फिज़िकली वो बहुत अच्छे होते हैं मैंटली बड़े स्ट्रॉग होते हैं तो ये चीज़ें आप अपने बच्चों के लिए ऐसी चीज़ें लाएँ जिनसे उनको जो है बेनिफिट हो वार्निंग इस पर जो है चंद एक किस्म की हैं जो आपने एहतियात इनमें बरतनी है वो आप जो है बॉक्स पे भी लिखी हुई हैं मैं भी आपको थोड़ी सी डिटेल इससे रिलेटेड दे दूँगी तो इन उम्मीद करती हूँ कि आपको इसे बेनिफिट भी होगा और आप एहतियात भी थोड़ी सी कर लेंगे अपने बच्चों के मामले में क्योंकि आपके बच्चे छोटे हैं और उनके लिए एहतियात जो है इतनी ज़रूरी है आजकल के बच्चों के मामले में कि पेरेंट्स जो है उनको बहुत ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए क्योंकि आपकी छोटी सी गलती आपके बच्चे को इफ़ेक्ट कर सकती है इस पर लिखा है वॉर्निंग टू प्रीवेंट पॉसिबल इंजरी बाय इंटेंगलमेंट रिमूव दिस टॉय वन द चिल्ड्रेन स्टार्ट ट्राइंग टू गेट अप ऑन इट्स हैंड एंड नीज़ इन अ करोलिंग पोजिशन यानी कि आपका बच्चा जब क्रॉलिंग पोजिशन पर आए तो उस पर जो टॉयज हैं वो रिमूव कर दें क्योंकि आपका बच्चा जब थोड़ा सा ऊपर होने की कोशिश करेगा तो उसको ये ये चीज़ें इफेक्ट कर सकती हैं रिमूव कर दें इसके साथ जो छोटे छोटे टॉयज हैं उनको अलग कर दें सेपरेट कर दें क्योंकि उस वक्त उसको इंजरी हो सकती है कोई चीज़ लग सकती है तो इसके लिए इसके साथ उन्होंने जो इम्पोर्टेंट बैटरी इन्फॉर्मेशन दी है वो भी आप देख लें कि बैटरी इसमें प्लीज़ यूज़ थ्री एक्स वन पॉइंट फाइव वी बैटरी ये रिचार्जेबल बैटरीज आप ले एनर्जाइजर के सेल लाई थी तो वो रिचार्ज हो जाते हैं वो बैटरीज भी आप यूज़ कर सकते हैं इंस्टॉल द बैटरीज़ विद करेक्ट प्लेस है या पोर्ट्रेट है यानी कि पोट्रेट यानी कि उस जगह पे जो एरिया है वहाँ पे आपने प्लेस करनी है थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो और नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करें लाइक like और सब्सक्राइब करना मत भूलेंगे हाफ़िज़